वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब लोग। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे, खुश होंगे। तो मैं जा रहा था बर्ड मार्केट, तो चलते हैं बर्ड मार्केट। हाँ जी, तो हम पहुँच गए हैं बर्ड मार्केट। तो देखते हैं बर्ड की सूरत हाँ जी, ये जोड़ा 2500। अगर आपकी वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक भी कर दें एंड सब्सक्राइब भी कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें।